होता क्या है कि इसके अंदर ये एक पिन लगी हुई है, यहाँ दोनों तरफ आप देखेंगे पिन लगी हुई है। इस पिन के ऊपर ये रॉकेट चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम करता हूँ आपको हमारे यूट्यूब चैनल मदनी ऑटो एंड टेक्निकल पर। दोस्तों, आज की वीडियो में हम सीखेंगे होंडा CG125 की रॉकेट प्लेट को चेंज करने का तरीका। टैपेड प्लेट चेंज करने के साथ साथ हम आपको बताएंगे टैपेड एडजस्टमेंट कैसे की जाती है, गेज के साथ कैसे की जाती है और बग़ैर गेज के साथ इसकी एडजस्टमेंट कैसे की जा सकती है। तो मैं उम्मीद करता हूँ हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। मज़ीद अच्छी वीडियो के लिए जुड़े रहें हमारे साथ। तो चलें दोस्तों, बगैर टाइम वेस्ट की शुरू करते हैं। तो सबसे पहले करना क्या है, हमने ये गेयर लीवर खोल लेना है और इस टैपेड को खोल लेना है। ये दोनों चीज़ें खोलने के बाद यहाँ ऊपर जो टैपेड कवर लगा हुआ है, इस टैपेड कवर को हमने खोल लेना है। तो सबसे पहले मैं सबको खोल लेता हूँ। चारों काबले खोलने के बाद हम इस साइड कवर को उतार लेंगे। उसके बाद हम इसके ये काबले खोलेंगे। अब हम इस कवर को उतार लेंगे। टैपेड कवर को उतारने के बाद यहाँ इसके 3 काबले लगे होते हैं। एक इस जगह पे है, एक यहाँ सेंटर में और एक यहाँ इस जगह पे। इन तीनों काबलों को हमने खोल लेना है। काबले खोलने के बाद टैपेड प्लेट आसानी के साथ बाहर आ जाएगी। जी, तो रॉकेट प्लेट को हमने उतार लिया है। अब हम चेक करेंगे कि इसके अंदर फॉल्ट क्या आ रहा है। यहाँ पे आप देखें तो इसके अंदर बहुत ज़्यादा प्ले आ रही है। तो इस साइड से अगर हम चेक करेंगे तो इस साइड से भी कंडीशन कुछ इस तरह से है कि इसके अंदर बहुत ज़्यादा प्ले आ रही है। होता क्या है कि इसके अंदर ये एक पिन लगी हुई है, यहाँ दोनों तरफ आप देखेंगे पिन लगी हुई है। इस पिन के ऊपर ये रॉकेट चलते हैं। तो चल चल के इसके अंदर पिन डैमेज हो जाती है। डैमेज होने के बाद ये आवाज़ करना शुरू कर देते हैं। इस रॉकेट प्लेट को रिपेयर करने के तरीके इससे पहले एक वीडियो मैं बता चुका हूँ। अगर आपने अभी तक हमारी वो वीडियो नहीं देखी तो काइंडली उस वीडियो को जाके विज़िट कर लें। इंशाल्लाह आपको काफ़ी मालूमात हासिल होगी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इसको हमने क्या करना है, इसको हमने चेंज करना है। इसकी जगह हमने दूसरी प्लेट लगानी है ताकि हमारे मोटरसाइकिल का साउंड जो अच्छा हो जाए। तो चलें बिस्मिल्लाह करते हैं। तो अब हमने न्यू रॉकेट प्लेट को यहाँ पे रखना है। ये जो 2 सिलाइयाँ हैं, ये सिलाइयाँ इसके अंदर एडजस्ट होनी चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये दोनों इसके अंदर एडजस्ट होनी चाहिए। और उसके बाद हम इसके काबले लगा देंगे। इन काबलों को लगाने से पहले इस चीज़ का ध्यान रखना है कि इनके अंदर ये वाशर ज़रूर होनी चाहिए। इस वाशर को होना लाजमी होता है। इस बात का ख़ास ख्याल रखना चाहिए। अब हम इसके काबले अच्छी तरह से टाइट कर देंगे। इस बात का ख़ास ध्यान रखना है कि कोई भी काबला लूज़ ना रह जाए। इनको अच्छी तरह से टाइट करना है। तो रॉकेट प्लेट हमारी एडजस्ट हो चुकी है। इसको एडजस्ट करने के बाद सबसे पहले हम मैग्नेट को टॉप पे करेंगे। मैग्नेट को टॉप करने के बाद इसके टैपेड एडजस्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप देखें, यहाँ पे टॉप आ रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसको टॉप करने के बाद इनको हल्का हल्का सा हाथ से आप टाइट कर लें। अब यहाँ पे आप देखें तो इसके अंदर हमने हल्की सी प्ले छोड़ दी है। अब हमने मैग्नेट के एक दफ़ा फिर से घुमा के टॉप पे लाना है। अब आप देखें दूसरी दफ़ा ये टॉप पे आ चुका है। टॉप पे आने के बाद फिर आप चेक करें तो यहाँ पे हमारे टैपेड सख्त हो चुके हैं। तो दूसरे को भी हम देख लेते हैं। दोनों साइड की टैपेड जो है सख्त हो चुके हैं। तो अब हमने इसको दोबारा पहले वाली कंडीशन पे लेके आना है। दोबारा इसको टॉप पे लाने से यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दोबारा इसके अंदर प्ले आ चुकी है। अब हमने टैपर को इस जगह पे एडजस्ट कर लेना है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि इसको हम बगैर गेज के कैसे एडजस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखें तो हमने इसको एडजस्ट किया और इसकी बिल्कुल हल्की सी प्ले रह गई है। इसी तरह हम दूसरी साइड से भी चेक कर लेते हैं। यहाँ पे अभी काफ़ी प्ले है, इसको थोड़ा सा हम टाइट करेंगे। तो यहाँ अब इसकी बिल्कुल हल्की सी प्ले रह गई है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसकी बिल्कुल हल्की सी प्ले है। कम से कम हम इतनी प्ले छोड़ के इसको टाइट कर देंगे तो हमारे टैपेड अपनी जगह पे एडजस्ट हो जाएंगे।
ये तो है सिंपल सा तरीका। और तो अब टैपर जो हमने बग़ैर गेज के एडजस्ट किए हैं वो अब मैं आपको गेज के साथ चेक कराता हूँ। यहाँ पे आप देखें तो ये बिल्कुल फिक्स आ रहा है गेज इसके अंदर। इसी तरह बैक वाले चेक करते हैं तो यहाँ भी आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल फिक्स आ रहा है इसके अंदर। अब आप देखें तो इसकी प्ले ख़त्म हो चुकी है। तो बग़ैर गेज के भी टैपर एडजस्ट करना कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बस थोड़ा सा एक्सपीरियंस का होना ज़रूरी है। तो अब हम इसको गेज के साथ एडजस्ट कर लेंगे। तो अब आप देखें तो यहाँ पे हमारे टैपर एडजस्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पे हमारे टैपर एडजस्ट हो चुके हैं। टैपर एडजस्ट करने के बाद इसका कवर वगैरह हमने वापस एडजस्ट कर देना है। तो मैं उम्मीद करता हूँ हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मज़ीद अच्छी वीडियो के लिए जुड़े रहें हमारे साथ। अल्लाह हाफ़िज़।